अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर वर्जीज़। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप ठीक होंगे। दोस्तों आज मैं आपको अपने चैनल में खुशामदीद करता हूं। दोस्तों आज मैं आपको होम्योपैथिक की बहुत अच्छी मेडिसिन और इसके साइन और इसके सिम्टम्स और आपने होम्योपैथिक मेडिसिन को किस पोटेंसी में यूज़ करना है और कितने दिन यूज़ करना है इसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। वीडियो आज आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, इससे आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हासिल होगी, मालूमात हासिल होगी। दोस्तों अगर आप होम्योपैथिक में इंटरेस्टेड हैं, अगर आप होम्योपैथिक में यकीन रखते हैं, तो आज मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन इस तरीके से बताऊंगा, गाइड करूंगा, समझाऊंगा, अंडरस्टैंड करवाऊंगा कि आप इसको इजीली, आसानी से अंडरस्टैंड कर सकें, जान सकें, समझ सकें और आपकी फैमिली मेम्बर्स में मामा, पापा, भाई, बहन, भाभी वगैरह या वाइफ वगैरह जिनमें ये साइन, सिम्टम्स और जो होम्योपैथिक मेडिसिन है, जो मैं आपको बताऊँगा कि आपने इसको किस पोटेंसी में यूज़ करना है और कितने दिन यूज़ करना है। अगर दोस्तों ये दोनों सेम है, मिल रहे हैं, मैच हो रहे हैं, तो आप होम्योपैथिक मेडिसिन को लाजमी यूज़ करवाइएगा, लाजमी इस्तेमाल करवाइएगा। इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों आज मैं आपको होम्योपैथिक की बहुत अच्छी मेडिसिन सीरम ऑक्सीलिज्म के बारे में बताऊंगा। दोस्तों सीरम ऑक्सीलिज्म एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, एक बहुत ही खूबसूरत इफेक्टिव रेमेडी है। दोस्तों ये मेडिसिन जो सी हमारे जिस्म के किन किन हिस्सों में अच्छा असरअंदाज करती है। दोस्तों ये मेडिसिन जो सी हमारे जिस्म के बहुत से हिस्सों में अच्छा असरअंदाज करती है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है, रेमेडी है। दोस्तों इसका जो सा कॉमन नेम है वो क्या है? दोस्तों हम इसको जो सा कॉमन नेम है, आम अल्फाज में जो हम इसको बुलाते हैं, वो ऑक्सलेट ऑफ सीरम के नाम से जानते हैं। दोस्तों इसका जो सा पेशेंट है वो किस तरह का होता है? दोस्तों इसका जो सा पेशेंट है वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड माइंड होता है और साथ ही साथ उसके माइंड में बहुत ज़्यादा डिप्रेशन रहता है और बहुत ज़्यादा पेन रहती है, सीवियर पेन रहती है, बहुत ज़्यादा दर्द रहती है, इतनी पेन होती है कि नाकाबिले बर्दाश्त होती है। तो दोस्तों सीरम ऑक्सीलेशन का जो सा पेशेंट है, सीरियम का जो सा पेशेंट है, उसमें कौन कौन सी सिम्टम्स आती हैं, कौन कौन सी अलामात आती हैं। दोस्तों सीरम का जो सा पेशेंट, उसका जो सा हेड है वो स्टार्ट से लेकर बैक तक बहुत ज़्यादा पेन होती है, सीवियर हेडिक रहता है, इतना हेडिक होता है कि नाकाबिले बर्दाश्त होता है। तो पेशेंट इसके लिए कभी कोई मेडिसिन खा रहा होता है, कभी पेशेंट इसके लिए कोई टैबलेट खा रहा होता है। अगर इससे उसको रिलीफ नहीं मिल रहा तो दोस्तों सीरम ऑक्सीलिज्म इसके लिए भी बहुत अच्छी, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों ये मेडिसिन जो सी है हमारी आइज़ के लिए बहुत अच्छी है। आइज़ में भी मैंने भी दोस्तों कल भी एक पेशेंट को जो से उसकी आइज़ में बहुत ज़्यादा पेन हो रही थी, तो दोस्तों इसके लिए भी मैंने सीरम ऑक्सीलिज्म को यूज़ करवाया था, उससे उसको दोस्तों काफ़ी रिलीफ मिला था। दोस्तों ये मेडिसिन जो सी है फीमेल्स के लिए बहुत अच्छी, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। फीमेल्स में डिस्मेनोरिया है, अगर डिस्मेनोरिया क्या है दोस्तों? जब फीमेल्स को मेंसेस आते हैं, जब माहवारी होने वाली होती है, मेंसेस आने लगते हैं, तो उस दौरान जो सा दोस्तों फीमेल्स के जो से जिस्म है उसमें बहुत ज़्यादा दर्द होती है, सीवियर दर्द होती है। और फीमेल्स को जो से मेंसेस जो से आते हैं वो दर्द के साथ आते हैं, इतनी पेन होती है, इतनी दर्द होती है कि नाकाबिले बर्दाश्त होती है। तो फीमेल इसके लिए कभी कोई टैबलेट खा रही होती है, कभी फीमेल इसके लिए कोई टैबलेट वगैरह को भी कोई मेडिसिन खा रही होती है। अगर इससे उसको रिलीफ नहीं मिल रहा तो दोस्तों सीरम इसके लिए भी बहुत अच्छी, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों ये मेडिसिन जो सी है फीमेल्स में, अगर फीमेल्स कुछ खा लेती हैं, खाने के बाद दोस्तों फीमेल्स को वॉमिट आना शुरू हो जाता है, बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग आती है, तो फीमेल इसके लिए कभी कोई मेडिसिन खा रही होती है, कभी फीमेल इसके लिए कोई टैबलेट खा रही होती है। अगर इससे उसको रिलीफ नहीं मिल रहा तो दोस्तों सीरम इसके लिए भी बहुत अच्छी, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों ये मेडिसिन जो सी अगर फीमेल्स बहुत सा खाना खा लेती हैं, बहुत ज़्यादा खाना खाने के बाद दोस्तों फीमेल्स को डायरिया हो जाता है, लूज मोशन आना शुरू हो जाते हैं, तो फीमेल इसके लिए कभी कोई टैबलेट खा रही होती है, कभी फीमेल इसके लिए कोई टैबलेट खा रही होती है। अगर इससे उसको रिलीफ नहीं मिल रहा तो दोस्तों सीरम इसके लिए भी बहुत अच्छी, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों ये मेडिसिन जो सी है अगर फीमेल बाहर का कोई ठंडा चीज़, अगर कोई ठंडी चीज़ खा लेती हैं, ठंडी चीज़ खाने के बाद फीमेल्स को यकदम कफ आना शुरू हो जाती है, सीवियर कफ आती है, इतनी कफ आती है कि नाकाबिले बर्दाश्त होती है। तो फीमेल इसके लिए कभी कोई टैबलेट खा रही होती है, कभी फीमेल इसके लिए कोई मेडिसिन खा रही होती है। अगर इससे उसको रिलीफ नहीं मिल रहा तो दोस्तों सीरियम ऑक्सीलेटम इसके लिए भी बहुत अच्छी, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों ये मेडिसिन जो सी अगर फीमेल्स हमल में या प्रेगनेंसी में है तो प्रेगनेंसी के दौरान फीमेल जब भी कुछ खाती है उसका कुछ खाने को दिल नहीं करता, जब वो खाती है अगर उनको साथ ही वॉमिटिंग आना शुरू हो जाती है, दिल बहुत ज़्यादा ख़राब होता है, तो दोस्तों सीरम ऑक्सीलेटम इसके लिए भी बहुत अच्छी, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है।
दोस्तों ये मेडिसिन जो सी फीमेल्स प्रेगनेंसी के दौरान अगर फीमेल्स को बहुत ज़्यादा कफ आ रही है, सीवियर कफ आ रही है, तो फीमेल इसके लिए कभी कोई टैबलेट खा रही होती है, कभी फीमेल इसके लिए कोई गोली खा रही होती है। अगर इससे उसको रिलीफ नहीं मिल रहा तो दोस्तों सीरियम ऑक्सीलेटम इसके लिए भी बहुत अच्छी, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों मैं आपको ये बताऊंगा कि आपने होम्योपैथिक मेडिसिन सीरियम ऑक्सीलेटम को किस पोटेंसी में यूज़ करना है और कितने दिन यूज़ करना है। दोस्तों आपने होम्योपैथिक मेडिसिन सीरियम ऑक्सीलेटम को 30 पोटेंसी में सुबह शाम खाली पेट 2-2 कतरे डायरेक्ट 5 से 7 दिन लास्ट में इस्तेमाल करने हैं। अगर आपको इससे रिलीफ मिले, अगर आपको इससे आराम लगे तो आपने इसको आगे भी कंटिन्यू करना है। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। अगर आपने मेरे चैनल डॉक्टर बर्जीज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल डॉक्टर बर्जीज़ को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन लास्ट में दबाएं। मैं आपके लिए डेली कोई ना कोई नई से नई मेडिसिन और डिजीज़ के रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। खुदा हाफिज़।